अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज मैं आपको आवाज़ बैठ जाने का इलाज बताऊंगी, लेकिन इसके बताने से पहले मैं आपको कहना चाहूँगी कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप इसे सब्सक्राइब करें। जी, अब मैं आपको बताती हूँ आवाज़ बैठ जाने का इलाज। नंबर 1, थोड़ी सी अदरक चबाइए, आवाज़ ठीक हो जाएगी। नंबर 2, अदरक के रस में शहद मिलाकर चाटने से गला ठीक हो जाता है। नंबर 3 है, आधा सेर पानी में 1 तोला सौंफ डालकर इसे पकाएं। जब चौथा हिस्सा रह जाए तो उतार लें और छान के हस्बे ज़ायका चीनी मिला लें। 2-3 बार इस पानी को पीने से आवाज़ ठीक हो जाएगी। नंबर 4 है, नीम गर्म पानी में नमक मिलाकर करारे करें। नंबर 5 है, ज़रा सी सौंफ मुंह में डालकर दिन में कई बार चबाएं और इसका रस पीते रहें, गला साफ़ हो जाएगा। पान खाने से भी आवाज़ ठीक हो जाती है। खजूर को मस्का के साथ खाने से आवाज़ साफ़ हो जाती है। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ आप इसे लाइक करें।